अलमारी हैक्स अपने वार्डरोब को व्यवस्थित रखने के आसान और स्मार्ट तरीके। हैक एक, अपने वार्डरोब में जगह बढ़ाने के लिए डबल हैंगर का इस्तेमाल करें। इससे आप एक ही जगह पर 2 बार कपड़े लटका सकते हैं। हैक 2, अगर आपकी अलमारी में ऊंचाई ज्यादा है तो शेल्फ डिवाइडर का इस्तेमाल करके उस जगह का भी सही तरीके से उपयोग करें। हैक 3, वार्डरोब के दरवाजों के अंदर की तरफ हुक लगाकर बेल्ट, स्कार्फ या टाई जैसी छोटी चीजें संगठित रखें। एलीट होम डिजाइन के साथ